क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी हड्डियों से भी अजीब ध्वनियां निकलती हैं? जब हम अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो जो टक टक की आवाज आती है वो वास्तव में हड्डियों की नहीं होती, बल्कि हमारे जोड़ों में मौजूद साइनोवियल फ्लूइड में बनने वाले छोटे छोटे गैस बुलबुले के फटने की आवाज होती है। इसी तरह जब हम अचानक खड़े होते हैं या ज्यादा व्यायाम करते हैं तो घुटनों में और रीढ़ की हड्डी से भी चरमराहट जैसी ध्वनियां सुनाई देती हैं। ये आवाजें इसलिए आती है क्योंकि हड्डियों के बीच का कार्टिलेज घिसने लगता है या कभी कभी हड्डियों की पोजीशन बदलती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ये ध्वनियां सामान्य होती है, लेकिन अगर ये बार बार हो और दर्द भी हो तो ये हड्डियों के कमजोर होने का संकेत हो सकता है। अगली बार जब आपकी हड्डियां क्रैक करें तो सोचिए आपका शरीर आपको कुछ बताना चाहता है। और ऐसे ही रहस्यमय फैक्ट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।